एक से ज्यादा खाना मत, 20 रुपए का मंगाया मैंने। ये अभी तो रुक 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 रुक। अरे क्या बोलते हैं भाई लोग, ये क्या चालू है? कुछ नहीं यार, ऐसे ही खड़े बातें कर रहे थे। अरे वाह, चाइनीज पकौड़ी किसने मंगाया था? ये हम लोग का नहीं है। अच्छा तुम लोग बता दिए, नहीं तो मैं अभी खा लेता था। इसको क्या हो गया? अरे इसका पेट दुख रहा है ना, तो दवाखाना लेके जाना है। अचानक पेट दुखने लग गया।